दोस्तों आप इस कमाल के छोटे से जुगाड़ को अपने बाइक में लगा देते हैं तो आपकी बाइक किसी सुपर बाइक से कम नहीं लगेगी। आपके आसपास के लोगों की नजर केवल आपके बाइक के पास ही जाने वाली है। तो सबसे पहले आपको इस तरह के केन और इस तरह के वायर की जरूरत पड़ेगी। उसके बाद इस केन के ऊपर इस मार्कर से कुछ इस तरह का शेप बना लेना है। फिर एक कटर की मदद से उस केन को उस सर्कल के बराबर ही काट लेना है। उसके ऊपर के भाग को हटाने के बाद उसमें आपको मोटा सा वायर लेकर उस केन के ऊपर इस तरह से लपेट देना है। फिर आपको उस वायर के चारों तरफ ग्लू लगा देना है ताकि वो हिले नहीं। यहाँ पर हमारा जुगाड़ पूरी तरह से तैयार हो चुका है। फिर उसके बाद आपको अपने बाइक के साइलेंसर के पास जाना है और आपको इस तरह के एक क्लाइम लेने के बाद आपको साइलेंसर के पास इस तरह से लगा देना है। फिर उस केन के वायर को कुछ इस तरह से लगा लेना है। फिर उस क्लाइम को पेचकस से कुछ इस तरह से कस लेना है। चलिए अब मैं इस साइलेंसर की आपको आवाज सुनाता हूँ।